हेलो हाय नमस्ते सलाम, कैसे हैं आप लोग। और आज मैं आपको दिखाऊंगा द ऑल न्यू वैगनार की कुछ फ़ोटोज़ लीक हुई हैं, वो मैं आपके सामने लेके आया हूँ। और गाड़ी को अगर आप फ्रंट से देखेंगे तो गाड़ी आपको फ्रंट से इग्निस की याद दिलाएगी। और एक चीज़ और यहाँ पे चेंज करी गई है, फ्रंट की अगर आप विंड स्क्रीन देखेंगे तो वो पहले से बड़ी हो गई है। ये एक बहुत बड़ी कमी थी वैगनार के अंदर, उसकी विंड स्क्रीन फ्रंट की काफ़ी छोटी लगती थी। जब आप गाड़ी चलाओगे वैगनार तो आपको ज़रूर फील होगा। फ्रंट से अगर मैं हेडलाइट्स की बात करूँ तो इसमें DRL शायद आपको कॉर्नर में थोड़ा सा देखने को मिलेगा उसकी एजेस पे। और अगर मैं बीच की इसकी ग्रिल की बात करूँ तो वहाँ पे आपको थिक क्रोम का इस्तेमाल किया गया। बीच में सुजुकी की बैजिंग मिल जाएगी जो आपको इस टाइम कवर्ड दिख रही है। नीचे आपको फॉग लाइट देखने को मिलेगी और ये डुअल टोन बम्पर दिया गया है। इसको थोड़ा स्पोर्टी लुक बनाने की कोशिश करी है सुजुकी ने। तो ये ओवरऑल फ्रंट लुक गाड़ी का पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर लग रहा है। की बात करें तो साइड से गाड़ी पहले से ज़्यादा डेफिनेटली लेंथ में थोड़ी ज़्यादा बढ़ा दी गई है। मेरे को गाड़ी की विड्थ भी थोड़ी ज़्यादा लग रही है। हाइट मुझे गाड़ी की उतनी ही लग रही है जितनी पहले इसकी हाइट थी। तो डेफिनेटली आपको अब अंदर थोड़ा ज़्यादा स्पेस मिलने वाला है। तो ये एक प्लस पॉइंट है इस गाड़ी का। अगर मैं गाड़ी को साइड एंड से बात करूँ तो थोड़ा सा क्रॉस ओवर लुक देने की कोशिश करी गई है इसको अर्टिगा की तरह। तो गाड़ी की ये अपील थोड़ी ज़्यादा बढ़ा देता है। और अगर आप करंट वाली वैगनार की बात करें तो आपको रूफ रेल देखने को मिल जाती है करंट वाली वैगनार में, लेकिन यहाँ पे रूफ रेल मेरे को ये नहीं दिख रही है। और मेरे ख्याल से ये टॉप एंड मॉडल नहीं है, या हो भी सकता है, लेकिन यहाँ पे टॉप एंड मॉडल में डेफिनेटली आपको एलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे और यहाँ पे नॉर्मल रिम्स दे रखी हैं। अगर आप गाड़ी को रियर से देखेंगे तो आपको पीछे वाइपर देखने को मिलेगा। डीसी वर्टिकल आपको टेल लाइट देखने को मिलेगी। ये इंस्पायर्ड है न्यू अर्टिगा से और ये अच्छी लग रही है काफ़ी। अर्टिगा में भी लाइट काफ़ी अच्छी लगती है, इसमें भी काफ़ी अच्छी लग रही है। और अगर मैं देखूँ तो पीछे से बिल्कुल फ्लैट है, ये गाड़ी एकदम फ्लैट है। रियर बम्पर भी आपको डुअल टोन मिलेगा, ये भी एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। गाड़ी को लुक को ये और एनहेंस कर रही है। अगर मैं गाड़ी के इंटीरियर की बात करूँ तो इंटीरियर में चेंजेस करे गए हैं। अगर मैं गियर बॉक्स की बात करूँ, अगर आप गियर देखें तो गियर भी थोड़ा छोटा और थोड़ा हैंडी बना दिया गया है पहले से, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। और ग्लोव बॉक्स का साइज़ मुझे उतना ही लग रहा है। यहाँ पे आपको टच स्क्रीन देखने को मिल रही है। स्टीयरिंग की बात करूँ तो इग्निस वाली स्टीयरिंग यहाँ पे आ गई है, जिसमें आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स, वॉल्यूम अप डाउन और कॉल आंसर और डिक्लाइन, ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी यहाँ पे। और एक और चेंजेस किया गया है वो है ये स्पीडोमीटर चेंज कर दिया गया है। ये भी मुझे कहीं ना कहीं इंग्लिश की याद दिलाता है। गाड़ी अंदर से अब देखने में थोड़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है पहले से। तो इस फोटो में अगर आप देखें तो गाड़ी में स्पेस मुझे पहले से ज़्यादा दिख रहा है। जो अभी करंट वाली वैगनार चल रही है उससे ज़्यादा मुझे स्पेस लग रहा है इस गाड़ी में। तो डेफिनेटली ये प्लस पॉइंट है वैगनार के लिए, क्योंकि वैगनार में जो अभी वाली वैगनार है उसमें हेडरूम तो आपको काफ़ी अच्छा मिलता है, बट शोल्डर रूम में बड़ी दिक्कत आती थी। हो सकता है ये वाली गाड़ी जो नई वाली वैगनार आने वाली है ये इस दिक्कत को ख़त्म कर दे। ये भी टॉल बॉय डिज़ाइन ही है, बट विड्थ थोड़ी सी ज़्यादा कर दी है, तो ये आपको थोड़ा बेनिफिट यहाँ पे लगेगा। ठीक है, बूट स्पेस की बात करूँ तो बूट स्पेस भी गाड़ी का डेफिनेटली पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया है और यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा जगह देखने को मिल रही है मुझे पहले से। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है वैगनार के लिए नई वाली। तो अगर मैं इस गाड़ी की इंजन की बात करूँ तो आपको इसमें पुराना वाला 1 लीटर 3 सिलेंडर इंजन वो तो ऑफ़र होगा ही होगा। इसमें आपको एक इंजन और ऑफ़र होगा 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन जो आपको स्विफ्ट में देखने को मिलता है, वो भी यहाँ पे ऑफ़र किया जाएगा जो 82 bhp का है। वो भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। ये आपको दो ऑप्शंस में आपको मिलेगी। अगर आपको थोड़ी पावरफुल गाड़ी चाहिए, आपको वैगनार में 1 लीटर इंजन आपको छोटा लगता है, तो यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन सुजुकी अवेलेबल कर रहा है। 1.2 लीटर का इंजन भी आपको इसमें देखने को मिलेगा, पेट्रोल इंजन। अब मैं ये बताता हूँ कि ये गाड़ी लॉन्च कब होगी। लॉन्च की अगर मैं बात करूँ तो ये 23 जनवरी 2019 में को लॉन्च होगी, यानी कि अभी 23 जनवरी जो आने वाला है इस पर ये लॉन्च होगी गाड़ी। और सुजुकी वालों का मारुति ये भी प्लान कर रही है कि वैगनार 2020 में वो इलेक्ट्रिक वर्जन निकालने वाले वैगनार का। तो ये भी आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको वैगनार पेट्रोल AMT प्लस आपको CNG कंपनी फिटेड आपको देखने को मिलेगी, तो ये भी आपको नोट करना चाहिए। गाड़ी का अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो बेस वेरिएंट 3 लाख से स्टार्ट होगा और मेरे ख्याल से टॉप एंड वेरिएंट इसका 6 लाख तक जाएगा। तो 3 लाख से लेकर 6 लाख तक का ये प्राइस सेगमेंट इसका रहेगा वैगनार का। गाड़ी के अगर मैं सेफ्टी फीचर्स की बात करूँ तो आपको इसमें 2 एयरबैग, ABS, EBD ये आपको एज अ बेस वेरिएंट आपको एज अ स्टैंडर्ड मिलेगा, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है।
कंपनी की तरफ से कि आपको बेस वेरिएंट से आपको सेफ्टी फीचर्स देखने को मिलते हैं। अगर मैं इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करूँ तो आपको यहाँ पे ब्लूटूथ, ऑक्स, USB, स्टीरियो ऑडियो कंट्रोल्स, रिवर्स सेंसर और ये सारी चीज़ें आपको, कीलेस एंट्री भी आपको ऑफर करी जाएगी, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है गाड़ी के अंदर। स्पीकर की मैं बात करूँ तो आपको 4 स्पीकर का सेटअप देखने को मिलेगा। अगर मैं गाड़ी के एक्सटीरियर की बात करूँ तो यहाँ पे प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स हमें देखने को नहीं मिले। हम ये मान के चल रहे हैं कि ये टॉप एंड वेरिएंट है। यहाँ पे आपको DRL तो देखने को मिलेगा बट आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स नहीं मिलेगा। रियर वाइपर प्लस वॉशर देखने को मिलेगा, रियर पार्किंग सेंसर, LED टेल लैंप भी देखने को मिलेगी। ये इग्निस के स्टाइल की आपको ग्रिल भी देखने को मिल जाएगी और एडजस्टेबल आपके रियर व्यू मिरर भी देखने को मिलेंगे, यानी कि ORVM जो होंगे वो आपके एडजस्टेबल होंगे। आपको नया बम्पर देखने को मिलेगा डुअल टोन। अगर टॉप एंड मॉडल की बात करूँ, टॉप एंड मॉडल में आपको 14 इंच के व्हील्स देखने को मिलेंगे और हो सकता है बाकी और वेरिएंट्स में आपको 13 इंच के पुराने वाले ही व्हील्स देखने को मिलेंगे। फॉग लैंप्स भी यहाँ आपको देखने को मिल जाएंगे। गाड़ी के अगर मैं इंटीरियर फीचर्स की बात करूँ तो सीट हाइट एडजस्ट और आपको चारों पावर विंडो, हेडरेस्ट आपके फिक्स रहेंगे। इसमें पुरानी वाली वैगनआर में जो एडजस्टेबल होते हैं, पुरानी वाली वैगनआर में रियर में भी एडजस्टेबल है बट इसमें अभी फिक्स कर दिए गए हैं। 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलेगा और आपको 2 एयरबैग और मैनुअल AC मिलेगा। आपको इसमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल नहीं मिलेगा और आपको एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले भी देखने को नहीं मिलेगा। तो गाड़ी आने वाली है 23 जनवरी 2019 को और इस गाड़ी का काफ़ी मुझे वेट भी हो रहा है। जैसी गाड़ी आएगी इस गाड़ी का मैं रिव्यू आपके सामने लेके आऊँगा। तो आई होप आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब कर लिए मेरे चैनल को। मैं ऐसे और ऑसम वीडियोस आपके सामने लेके आता रहता हूँ। और मुझे ये ज़रूर बताइए कि जो भी आपको मैंने इन्फॉर्मेशन दी है और जो भी आपको स्पाई शॉट से ये जो फ़ोटो से जितनी भी आपको वैगनआर समझ में आई है नई वाली, वो आपको कैसी लगी देखने में और आपको नया वाला लुक पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए